अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं WM TV डे फैंस। ये एक भाई थे, इन्होंने हमसे रब्ता किया। WM HWM 857288 एक वॉशिंग मशीन थी, इसका गेयर बॉक्स ख़राब था। इनका गेयर बॉक्स जैम हुआ था टब के साथ। स्पिन के टाइम बड़ा शोर करता था, तो इन्होंने हमसे रब्ता किया। हमने इनके कैबिनेट, इनके डैम्पिंग क्लच गेयर बॉक्स को चेंज किया। तो ये आपको इसकी मुकम्मल वीडियो दिखा रहे हैं। इसके साथ साथ भाई ने सर्विस भी करवाई वॉशिंग मशीन को, और इससे बहुत सर्विस हासिल करना चाहते हैं तो WM TV के साथ रब्ता कर सकते हैं, जो स्क्रीन पर नंबर चल रहा है। हमने गेयर बॉक्स इसका चेंज किया, उसके बाद ये वॉशिंग मशीन